दोस्तों, तो आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग वीडियो ऑफ MI A1। मेरे को ये पार्सल मिला है एक्सप्रेस ब्रीज के थ्रू। MI की वेबसाइट से फ़ोन ऑर्डर किया था मैंने। तो देखते हैं, दो पॉलीथीन्स में पैक्ड है, एक ट्रांसपेरेंट है, एक अंदर MI का पैकिंग है। 0.4 kg इसका वेट है, जो कि शिप हुआ है। प्रीपेड किया था मैंने अमेज़ॉन की सेल से पेमेंट। इसका मतलब पेमेंट मैंने पहले ही कर दिया था इसका। तो एट द टाइम ऑफ डिलीवरी मैंने कैश कुछ भी नहीं दिया है। यह है दूसरा पैकिंग, जो MI का पूरा कवर दिया हुआ है और पीछे डिटेल्स दी हुई है मेरी। तो चलिए इसको भी ओपन करते हैं और देखते हैं क्या है अंदर। तो ये है डब्बा MI A1 का। बहुत ही प्यारा, 3 कलर में अवेलेबल है ये, गोल्ड, रोज़ गोल्ड और ब्लैक कलर। MI A1 एंड्रॉयड 1 का फ़ोन है ये, मतलब कि आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी एंड्रॉयड की। डुअल कैमरा है, प्योर एंड्रॉयड है, प्योर एंड्रॉयड वर्जन है। स्नैपड्रैगन 625 है और 5.5 इंच डिस्प्ले है। गोल्ड में 4 GB रैम, 64 GB इंटरनल मेमोरी है। बाकी स्पेसिफिकेशंस इसके लिखे हुए हैं, जैसे कि 5 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा है, फिर अल्ट्रा यूनिक बॉडी है, फिर डुअल कैमरा 12 मेगापिक्सल के दो हैं। मेड इन इंडिया है, एंड्रॉयड 1 का लोगो चारों तरफ इसके, जिससे कि आपको टाइमली अपडेट्स मिलता रहेगा। एंड्रॉयड N इसके अंदर डला हुआ आया है आउट ऑफ द बॉक्स, पर आपको मिलेगा एंड्रॉयड O भी। तो देखते हैं, इसको भी खोलते हैं हम। सील पैक होना चाहिए आपको जब भी ये बॉक्स मिले। तो ऐसे पतली फिल्म भी होती है एक, उसके बाद दो सील्स भी रहती हैं, उसको भी हमको खोलना पड़ेगा। मेक श्योर खुला हुआ फ़ोन कभी मत लीजिए। और ये निकाला हमने दूसरे कवर से MI1 का। ये जो पीछे दो सील्स दिखा रहा हूँ मैं आपको, ये दोनों सील्स पैक होनी चाहिए। चलिए इसको खोलते हैं, देखते हैं क्या है अंदर, कैसा फ़ोन है। तो ये है MI A1। थोड़ा सा MI का फर्स्ट फ़ोन है जिसमें रियर कैमरा डुअल कैमरा है, जो कि बहुत अच्छी फ़ोटो निकालता है दोस्तों, ऐसा सुनने में आया है। इसका प्रैक्टिकल भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। तो देखते हैं। और ये वाइट कलर का फ्रंट पैनल पूरा का पूरा MI का, नीचे बैक बटन है, ऊपर फ्रंट कैमरा है, पीछे से रियर डुअल कैमरा दिख रहा है आपको। ये फिंगरप्रिंट सेंसर है, एंड्रॉयड 1 लिखा हुआ आया है मोबाइल पे, और मेटल बॉडी है। बहुत अच्छा फील हो रहा है पकड़ने में। देखते हैं और बॉक्स के अंदर क्या क्या है। ये बॉक्स MI दोस्तों हेडफोन शिप नहीं करता है। ये इसका सिम इजेक्टिंग टूल है, जिससे कि आप सिम, और जो सिम है वो डुअल सिम है, बट हाइब्रिड सिम स्लॉट है वो। ये है इसका चार्जर। और देखते हैं क्या है। ये यूज़र मैनुअल कुछ, जिसके स्पेसिफिकेशंस लिखे होते हैं उसमें MI A1 लिखा हुआ है। और देखते हैं और बॉक्स में क्या दिया हुआ है हमको। और ये दोस्तों USB C टाइप चार्जर है, जो कि ब्लैक कलर में ही है वाइट फ़ोन के साथ। तो दोस्तों ये था मेरा अनबॉक्सिंग वीडियो ऑफ MI A1। फ़ोन तो बहुत ही प्रीमियम फ़ोन है, बहुत ही अच्छा फ़ोन है। मैं जल्दी इसका एक और वीडियो अपलोड करूँगा, जिसमें इसकी कैमरा क्वालिटीज़ आपको दिखाई जाएगी। एज वाइज देखें तो नीचे एक रियर स्पीकर है, साइड में सिम इजेक्टिंग ट्रे है, सामने IR ब्लास्टर है, और बाकी बहुत ही प्रीमियम फ़ोन है। ठीक है दोस्तों, आगे एक और वीडियो अपलोड करूँगा, देखते रहिए। थैंक यू।